ये लड़का इस लड़की के सामने 2000 का नोट गिराता है। फिर लड़का कहता है, मैडम आपका पैसा नीचे गिर गया। और लड़की जैसे ही पैसा लेने की कोशिश करती है, फिर लड़का इस लड़की के कोल्ड ड्रिंक में जहर डाल देता है। तभी ये लड़की इस लड़के को कोल्ड ड्रिंक में जहर मिलाते हुए देख लेती है और ये लड़की इस लड़की से कहती है, बहन आप इस कोल्ड ड्रिंक को मत पीना। जो लड़का आपके पास आया था उसने आपकी कोल्ड ड्रिंक में जहर मिलाया है। फिर ये लड़का कहता है, अरे मैडम आप कोल्ड ड्रिंक क्यों नहीं पी रही हो। फिर लड़की ने जो किया उसे देखने से पहले राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर ये लड़की कहती है, मैंने तुमको कोल्ड ड्रिंक में जहर मिलाते हुए देख लिया, रुको अभी पुलिस बुलाती हूँ। फिर ये लड़का डर के मारे वहां से भाग जाता है।